وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الكبائر التي تتعلق بالعقائد ابھی چیپٹر 1 جو ہم پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ ہے عقیدے کے باب میں وہ گناہ جو عادتاً یا عقیدتاً آدمی اپنی زندگی کا حصہ بنا لے یا اپنے دین کا حصہ سمجھ لے اسے لیکن اللہ کے قریب ایسے کبیرہ گناہ ہیں بالخصوص عقیدے میں جو ایمان کے 6 ارکان ہیں ان میں اگر یہ معاملہ پایا گیا کسی کا تو وہ مسلمان اسلام سے خارج ہونے کے دہانے پر ہے لیکن ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو اس قسم کا فتویٰ نہیں دے سکتا یہ اہل علم کی جو سو باتیں ہیں پھر یہاں بیان کرنے کا مقصد کیا ہے یہاں بیان کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ میں اور آپ اپنے لیے جائزہ لیں علم کا عقیدے کا ایمان کا کہ ہمارے اندر اگر یہ کمی ہے یا یہ عقیدے کی بات ہے یا علم کی بات ہے ہم اپنے آپ کو دور رکھیں ہمارے بیوی بچوں کو ان چیزوں سے دور رکھیں اور صحیح علم صحیح منر صحیح عقیدے سے ہم جڑ کر رہیں اب تک جو کبیرہ گناہ اس باب میں پڑے گئے وہ پہلا گناہ جو علماء اکرام نے لکھا ہے وہ شرک ہے دوسرا قرآن مجید کی آیات کا انکار کرنا تیسرا اسلام کے علاوہ کسی دوسرے مذہب کو پسند کرنا چوتھا اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ تعلیمات کو ناپسند کرنا اور ساتھ ہی ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو طریقہ جو سنت ہے اس میں سے کسی بات کو بھی ناپسند کرنا پانچواں اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ قوانین کو چھوڑ کر فیصلہ کرنا چھٹا شرعی احکام کی ہنسی مذاق کرنا ساتواں مسلمانوں کے خلاف میں کفار کی مدد کرنا آٹھواں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک میں گستاخی کرنا اور نواں کبیرہ گناہ صحابہ کرام رضی اللہ علیہم اجمعین کو برا بلا کہنا دسواں کبیرہ گناہ جو کل کی کلاس تک ہم نے پڑھا وہ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر عمدن جھوٹ باندھنا یہ تمام گناہ ایسے ہیں جو اسلام سے انسان کو خارج کر دیتے ہیں لیکن اگر بے علمی کی وجہ سے تھا یا کسی کی دوسو غلط علم بیان کرنے کی وجہ سے تھا تو فوری اصلاح کریں اور اللہ عز و جل سے بخشش اور اس کی رحمت کی امید رکھیں گیارہواں کبیرہ گناہ جو عقیدے کے باب میں علماء کرام نے پیش کیا وہ بہت ہی اہم ہے ترک الحدیث للقیاس کسی کی رائے کے مقابلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو چھوڑ دینا یہ ایسا کبیرہ گناہ ہے جس سے عقیدے کے باب میں انسان یہ مسلمان اسلام سے خارج ہونے کے دہانے پہ آ جاتا ہے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث واضح طور پر ہے لیکن اس کو چھوڑ کر دنیاوی کسی نفع کے لیے کسی فائدہ اٹھانے کے لیے ہم آنکھ بند کر کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو سو یہ عمل ابھی ہمارے لیول کا نہیں ہے یہ رائے اچھی دکھ رہی تو یہ رائے کو اٹھا لیے اس لیے کہ اپنے پاس کچھ لوگوں میں مزاج ایسا ہے آل راؤنڈر رہتے ہیں جہاں جو مسئلہ فائدے کا دکھ رہا جو مسلک میں وہاں سے اٹھا لیتے اہل حدیثوں میں مسئلہ دکھ رہا یہاں سے لے لیے فلاں سے ایک جگہ فتویٰ ہے نا وہ ایک عالم صاحب کا وہاں سے وہ چیز لے لیے اس طریقے سے مکسڈ کر کے اپنے دین کو ایک جو سو نئی ڈگر پر لے کر جا رہے ہیں رائے پر زندگی گزار لے رہے ہیں شریعت کو ٹھکرا کر کسی کی بھی رائے کو خالی اپنے فائدے کے لیے لینا یہ انتہائی جو سو برا عمل ہے رائے کیا ہے اوپینین جیسے مثال کے طور پہ قرآن اور سنت کی کسی بات کو سمجھانے کے لیے اسکالرس کی اوپینین آتی لیکن شیخ الیاس اعظمی مدنی حفیظ اللہ جو جامعہ دارالسلام عمر آباد کے مفتی بھی ہیں وہاں کے پریزیڈنٹ پرنسپل بھی ہے جب ان کے ساتھ ہم ایک ورک شاپ سبجیکٹ پڑھ رہے تھے تو شیخ نے ایک اصول یہ بتایا کہ کسی بھی عالم کی جو رائے آتی ہے دین کے مسئلے میں وہ رائے ہے اوپینین ہے رائے کو اگر کوئی مسلمان آپٹ نہیں کرتا اختیار نہیں کرتا کیونکہ قرآن اور سنت سے کسی اور کی رائے کسی اور کی اوپینین اس کو بہتر دکھتی تو کسی عالم یا ایک یا دو علماء کی جو سو رائے کو اگر آپ انکار کرتے تو گناہ کی بات نہیں ہے لیکن کنسنسس جب اسکالرس کا ہو جاتا
किसी एक मसले पर स्कॉलर्स का इजमा हो जाता, पूरे के पूरे एकजुट हो जाते, पूरे के पूरे मतलब लाखों में होंगे लेकिन मसले के एतबार से ऑर्गेनाइजेशन लेवल से सबके सब का इजमा हो गया, कंसेंसस हो गया, तब उस बात का अगर उम्मत के लोग इनकार करते हैं तो गुनाह की बात भी हो सकती है। जैसे इजमा किस पर है, जैसे खादियानी ग्रुप के ऊपर पूरी उम्मत के स्कॉलर्स का इजमा है ये काफिर है। दूसरा, पूरी उम्मत का इजमा है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल की जो किताब कुरान मजीद है इसमें किसी किस्म की कमी पेशी नहीं है, इजमा है। स्कॉलर्स का इजमा है कि इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने जो हदीसों को जिस कंडीशन पर लोगों के सामने जमा करके लाया है ये सब के सब सही है, इसे सही हैन कहा गया, इसमें कोई भी हदीस ज़ईफ नहीं है। अब अगर कोई उठ के पिन पॉइंट कर रहा अहले इल्म की इस बात को और इनकार कर दे रहा इस इजमा का, तो उम्मत में इंतेशार पैदा करने वाला वो बन गया, उम्मत में फितना पैदा करने वाला वो बन गया। लिहाजा ऐसे अमल से मुझको और आपको दूर रहना है। इजमा जब आ जाए किसी मसले पर उलमा का, उसमें आप जो सो इनकार नहीं कर सकते। लेकिन राय है, राय कैसी, इस तरीके से जैसे रुकू से उठने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समी अल्लाह लिमन हमीदा हदीस में वैसे ही हो जाते थे जैसे रुकू में जाने से पहले होते, इसमें स्कॉलर्स की राय है। इस हदीस को समझने के लिए पहली राय यह है कि वैसे ही हाथ बांध लेना चाहिए रुकू से उठने के बाद जैसे रुकू में जाने से पहले था, ये अल्लामा शेख उसैमीन और दीगर उलमा इकराम की राय है। बाज़ उलमा की राय यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रुकू में जाते थे तो जाहिर बात है हाथ बांधे हुए रहते तो छोड़ के रुकू में जाते थे और उठने के बाद मतलब वही पोजीशन मतलब छूटे हुए हाथ। लेकिन अल्लामा शेख उसैमीन ने बोले क्या एक्शन था वो मुराद यहां बात है, तो एक्शन क्या था ये था वापस उठकर भी वही एक्शन में आ जाना। राय है, अगर कोई हाथ बांध दे रहा और आपकी ओपिनियन हाथ छोड़ने की स्कॉलर्स की है आप गुनेगार नहीं है, और वो स्कॉलर्स की ओपिनियन छोड़ के अगर ये ओपिनियन अगर कोई ऑप्ट कर रहा तो इन्हें भी गुनेगार नहीं है। लेकिन इन्हें कल के दिन सोच के इसको वो राय सही दिख रही है, अगर ये स्कॉलर्स की राय छोड़ रहे हैं तो इन्हें गुनेगार नहीं होते। राय जो होती, ओपिनियन जो होती, इसको अगर आप सही अंडरस्टैंडिंग समझकर अगर छोड़ रहे हैं दूसरी राय ऑप्ट करने के लिए, इसमें गुनाह की बात नहीं है। अब यहां जो मसला उलमा इकराम ने बयान किया है, पहले दो हदीसें सुन ले उसके बाद जो मौजूदा जमाने में कयास राय में किस तरीके से उम्मत में बिगाड़ आ चुका है उसकी तरफ आगे बढ़ेंगे। सही हदीस का इल्म होने के बावजूद किसी इमाम या मुज्तहिद या पीर व मुर्शिद की राय को तरजीह देना कबीरा गुनाहों में से है। कुरान मजीद में अल्लाह ने इरशाद फरमाया औजु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदैल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा समीउन अलीम। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे ना बढ़ो। आगे ना बढ़ने से मुराद ये बात है वादे तौर पर कि जिस अमर में दीन की अंडरस्टैंडिंग में अकीदे में इल्म में जो मफहूम जो माना जो अकीदा जो पैगाम जो अंडरस्टैंडिंग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने दी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को दी है उसको छोड़कर तुम अपनी मर्जी से दीन से दूर भागने के लिए या दीन के अंदर अपने आप को है समझते हुए लेकिन दीन के बाहर वाली बात को अपनी राय बना लिए तो हरगिज़ ऐसा नहीं करना चाहिए। आगे ना बढ़ो और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अपनी आवाज़ों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से ऊंची ना करो। इसके मायने भी उलमा इकराम ने ये किए हैं। फिजिकली ये बात देखी जाए तो सहाबा में से कुछ लोग अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर जाकर आपसे ऊंची आवाज़ में बात करते वो भी अखलाक यहाँ पर है, लेकिन इसका इस्तदलाल उलमा इकराम ये भी किए हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुकाबले में दूसरों की तालीमात को लेकर मत आओ। दूसरी हदीस है जा रजुलुन इला मालिकिन रहिमहुल्लाह अन मसअलति फकाल लहु काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदा व कदा काल रजुलु अरअयता قال مالك فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم। शरह सुन्ना में वाकया दर्ज किया गया, एक आदमी इमाम मालिक रहमतुल्लाह के पास आया जो बहुत बड़े आलिम दीन हैं असलफ में से अहले सुन्ना में से, उनके पास आया और कोई मसला दरियाफ्त किया कि इस मसले में आपकी राय क्या है बता दीजिए। इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने बताया कि इस बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक यह है, फला हदीस बता दिया, मसला पूछे राय पूछे उन्होंने बता दिए मसला। तो वो आदमी पूछा है, इस आदमी ने अर्ज की इस बारे में आपकी राय क्या है ये बताइए, ये तो हदीस है अपनी जगह पे लेकिन आपकी राय क्या है। इमाम मालिक का जो जो कौल है ये मनहज है, ये मनहज है सहाबा, मनहज है सलफे सालेहीन, मनहज अहले सुन्ना वल जमात के उलमा का है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने जवाब दिया मैं आयत तिलावत फरमाई, क्या है आयत जो कुरान मजीद में है
فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. ये आयत नाजिल तिलावत फरमाई, जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालिफत करते हैं उन्हें डरना चाहिए कि वो किसी फितने या दर्दनाक अजाब में मुबतला ना हो जाए दुनिया के अंदर. तो राय को तरजीह देना दीन से हटके मौजूदा जमाने में, जरा मसला बता दीजिए आज के जमाने के हिसाब से क्या आसानियां हो सकती. दीन को हटाकर नहीं, दीन की लिमिटेशंस पे अमल कर रहे हैं अलग बात है. जैसे मर्द के लिए जो सतर है घुटने से लेके टखने की जो हड्डी है, टखने की हड्डी तक उन्हें कहीं भी पैंट पहन सकता. कोई टखने की हड्डी से एक इंच ऊपर पहना गुड, कोई जरा और दो इंच ऊपर पहना इजाजत है, कोई तीन इंच पहना इजाजत है, कोई पिंडले तक पहना इजाजत है. घुटने के ऊपर अगर कोई शॉर्ट पहन लेता तो अपने बाप और सगे भाई के सामने भी वैसा नहीं आ सकता, सतर खुला हो जाता उसका. लिमिटेशन क्या है, इतना पहनो इतना पहनो इतना पहनो. लेकिन नीचे की लिमिटेशन क्या है, टखना. तो दीन में जहां लिमिटेशन होते हैं उस लिमिटेशन में आप अंडरस्टैंडिंग हासिल कर रहे हैं, सही बात है. लेकिन लिमिटेशन को छोड़ के, हुदूद को छोड़ के आप बोले हमारा मसला बताओ तो ये बात गलत होती. अब अपने मसले कैसा निकालते मौजूदा जमाने में, दोस्तों दो चार बातें अब अहम देख लीजिए. अव्वल चीज, राय को तरजीह देने में आज मौजूदा जमाने में जो उम्मत में बिगाड़ आदत बन गई, तबाही का सबब है, वो सूद के मामले में हो गया. एक जमाना पहले किसी अमर में, किसी मामले में, किसी इंडिविजुअल पर किसी आलिम ने या उलमा की एक टीम ने उस इंडिविजुअल को फतवा दिया था कि सूद के जो पैसे आपके पास हैं वो बगैर सवाब की नीयत से दे दो. एक जमाना पहले फतवा आया था, अभी भी इसकी रूलिंग अहले इल्म के करीब बाकी है. लेकिन आपके पास है तो आप आपका मसला लेके फिरना. लेकिन राय के मुकाबले में मैं पूरी दीन में इजाजत है मैं छोड़ूं और हदीस और कुरान की तरफ जैसो आ जाऊं, मेरे लिए और आपके लिए सबसे सेफ साइड जो बात है उसको तरजीह देंगे. अव्वल बात, मिजाज ये बन चुका है आज दुनिया के अंदर कि लोगों के पास हलाल माल है, आपका लाख रुपए होंगे, 50,000 रुपए होंगे, बैंक में सूद भी आ गया, सूद जमा करके रख रहे हैं 10,000, 5,000, 6,000, कोई पूछने आया बगैर सवाब की नीयत से दे दीजिए बस. चलिए दे दिए बगैर सवाब की नीयत से 10,000 रुपए. अभी जो आपके पास लाख, 1.5 लाख, 2 लाख, 10 लाख, 5 लाख जो भी है, फिर कोई मांगने आया फिर क्या बोलेंगे आप, अभी नहीं है, थोड़ी देर पहले एक जनों को दिया, 10 दिन पहले एक जनों को दिया, कम से कम 3 महीने लगते, एक क्वार्टर गिरा तो सूद गिरता बैंक के अकाउंट में, जब बुलाएंगे आप. अगर आप वो सूद का पैसा जो बैंक के अंदर आपका रखे हुआ है किसी भी अकाउंट के अंदर है, कई ऑप्शन है. पहला ऑप्शन तो आपके पास ये चेक है करंट अकाउंट ला लो, नहीं 10,000 मेंटेन करना पड़ता, सूद से बचने मेंटेन करो, हराम से बचने मेंटेन करो. हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए सूद खाने वाला, खिलाने वाला, गवाही देने वाला, दस्तावेज लिखने वाला, कई दर्जे इसके गुनाह के, 27 कमतर दर्जा यह है आदमी अपनी मां से शादी करने को पसंद कर ले. मतलब जैसा एक आदमी को अपनी मां से निकाह करने की बात सुन के कराहियत होती, वैसी कराहियत सूद खाने खिलाने दस्तावेज लिखने गवाही देने पर होना. मगर राय ऐसी हो गई, किसी एक का फतवा था, आपको दिए होंगे, आपको दोस्त पूछ रहा, अब आप ही मुफ्ती बन गए. मैं पूछा था हो गया आप कर लो ऐसा बगैर साहब की नियत से, वो कैसी होती बगैर साहब की नियत समझ नहीं आ रहा. सदखात माल को बढ़ाते हैं, माल बढ़ाने नहीं चाह रहे आप. और दूसरी चीज ये जो सूद है ये आपका है पैसा, जाती पैसा है, जाती है नहीं है, जरा बोलिए नहीं है, परेशान के को हो रहे हैं फिर, नहीं अपने खिलाफ इस्तेमाल होता, बमों में इस्तेमाल होता, मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल कर दे, मंदिर हम कुछ भी बनाने दो भाई, आपका पैसा ही नहीं है. अगर इतनी फिक्र हो रही है आपको आपके पैसे से जो सो कुछ भी बना दे सकते हैं, और सूद का पैसा जो हराम है वो लेके आप गरीबों को बांटना चाह रहे हैं, तो अमिताभ बच्चन दिख रहे हैं वो शहनशाह रातों में उठ के लूटते थे, दिन में जो सो बांटते थे, अगर वैसा है तो पड़ोसी के घर में कूद जाओ, रात में कूद जाइए, चोरी कर लीजिए. ये हराम माल जब बगैर साहब की नीयत से दे रहे हैं, चोरी और लुटेरा माल भी अगर साहब की नियत से बांटेंगे सुबह में कर सकते हैं आप. जिस चीज पे आप मुकल्लफ ही नहीं है, क्या अगर आपके बैंक में सूद है, मेरे अकाउंट में आया हुआ है, अगर कुछ मैं निकाल रहा हूं, मेरे को ताल्लुक ही नहीं है उसके, मेरा है ही नहीं पैसा, बेताल्लुक इख्तियार करके हूं मैं, तो क्या अल्लाह के पास मेरे को सवाल है सुबहान अल्लाह के पैसा निकाल के क्यों नहीं दिए, ये सवाल है क्या. ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, किसी जान पर उसकी ताकत से ज्यादा अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश ही नहीं है. जिस चीज बाजू वाले का था चोरी करके देना था, ये सवाल होगा आपसे,
तुम्हारे पास नहीं था होगा बादू वाले के पास, उसे 10 तोले सोना था, चोरी करना था, 5 तोले देना था किसी गरीब को, ये सवाल होगा कौन सी जिंदगी में हम गुजार रहे हैं? ये क्या खाली अपने दिल की तसल्ली के वास्ते, वो असल माल जो बच गया वो तस्कीन है, सवाब नहीं मिला परवाह नहीं, असल माल बच गया तो तस्कीन है। तो अजीज दोस्तों, ये जो राय आज मौजूदा जमाने के अंदर चल रही ना, ये राय में पूरी उम्र डूब गई, इसलिए कि अब आदत कैसी हो गई, देने वाले कन नी भी है तो मंगने वाला पूछ रहा भाई आपका सूद के भी है तो दे दो, वो बगैर सवाब की नीयत से देना है बोल के बोले ना, मांगने वाले फतवा दे रहे हैं, देने वाले फतवा दे रहे हैं। फतवा किसके लिए गया था? किसी एक इंडिविजुअल के लिए। अगर आपको फतवा मिला था तो आप सब में नहीं बांट सकते थे, क्योंकि स्कॉलर जब फतवा देते पूरी स्टडी करके देते, आया कहां से, क्यों आया था, आपका इंटेंशन था क्या, आपका नहीं था क्या, वो एक बार आने के बाद दोबारा फिरा, फिक्स डिपॉजिट डाले क्या, नहीं फला हो गया क्या, सब चीजें देखी जाती, नहीं जेलों में दे देंगे फला, वो सब बात की बात, रूलिंग अपनी जगह होगी, लेकिन पहली तरजीह क्या है, नहीं लेना तो नहीं लेना बस, हमारा है ही नहीं, नहीं लेते भाई। कोई आपको दुनिया के अंदर एलएलबी में बता सकते अगर तू नहीं दिया सूद का पैसा तो गुनेगार होगा, यह है फतवा, ये हो सकता, हर किसी नहीं हो सकता, इसलिए राय को तरजीह नहीं दी जा सकती हदीस के मुकाबले में, जहां पर है मां से जीना करने के बराबर होगा, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐलान जंग वाली बात होगी, उसके बाद अगर जो सो आपकी दिल की तसल्ली है तो आप अपना जाने, दुनिया जो सो अपना जाने। मशहूर लोगों में और एक फैला के रख दिया, क्या फैला के रख दिए, खैर जान दो बगैर सो आपकी नसे नक्को दियो, गंदे कामों में यूज कर सकते बोल के, वो क्या है मलसा, टॉयलेटों में लगा दो, ड्रेनेज में लगा दो, चले मैं टॉयलेट में लगा दिया 10,000 रुपए, टॉयलेट का इफ्तिताह भी हो गया, रिबिन काट दिए, अब आप टॉयलेट में जा रहे हैं, क्या है दीन वहां जाने का, जरा दुआ पढ़िए, उससे पहले बिस्मिल्लाह, अल्लाह का नाम लेकर हराम माल से बने गए टॉयलेट में दाखिल हो रूम, वाह तबाह कर दी उम्मत को तबाह, बिस्मिल्लाही, अल्लाह तेरा नाम लेके जिस चीज को तू हराम करार दिया उसमें, उस घर में दाखिला ले रहा हूं बिस्मिल्लाही, अल्लाहुम्मा इन्नी औदु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, फिर निकल के गुफरानक। थोड़ी दिन पहले मैसेज फिरा, एक गांव में खवातीन को हाजत वॉच टॉयलेट वगैरह जाने के लिए खुले में जाना पड़ रहा, लिहाजा टॉयलेट्स बनाना है, सूद के पैसे भी है तो दे दो। मैं सवाल कर रहा हूं, कई जनों का मैसेज आया जिसका सूद के नहीं थे, नहीं दिया, समझो 12 टॉयलेट में थे, 4 टॉयलेट बने, अभी 8 टॉयलेट नहीं बने, तो उम्मत इतनी बेशरम हो गई कि उम्मत की औरतों को रोड पर जाके अगर बैतुल खला टॉयलेट से फारिग होना पड़ रहा तो उम्मत हमने हलाल पैसा देने रेडी नहीं है, मगर हराम है तो टॉयलेट बनेंगे यार, जब तक नहीं बनेंगे, कौन सी राय, कौन से खयास में जिंदगी गुजार रहे हैं, इतना धोखा अपने आपको, इतना धोखा, इतने घमंड में चले गए, इतनी अंधेपन में चले गए कि अल्लाह के दीन का जो सो मजाक उड़ाना ये छे इस्तेजा। बनी इसराइल की तरफ मूसा अलैहिस्सलाम ने आकर कहा था अल्लाह के लिए गाय कुर्बान करो, तो मूसा अलैहिस्सलाम से बनी इसराइल पूछती अतत्तखिज़ुना हुज़वा, क्या बात करें मूसा अलैहिस्सलाम, मजाक कर रहे हैं गाय, अरे जिसकी पूजा कर रहे हैं वो कुर्बान करना, आज मजाक हो रहा दीन से, हराम माल को लेके इतनी मोहब्बत, इतनी मोहब्बत जैसा औलाद से मोहब्बत है वैसी मोहब्बत हो रही। अदीज दोस्तों, ये राय को तरजीह देना है दीन के मुकाबले में, आदत बन गई कॉमन, कोई भी जो सो आदमी कभी फतवा सुन लिया तो कोई पूछे ना मेरे पास, अल्लाह उनको हिदायत दे। कितने एक महीना पहले एक साहब फोन करे बोले काजी मियां जो सो ऐसा कोई मुस्तहिक है कि आपकी नजर में मैं कुछ पैसे देना चाह रहा हूं, मैं बोला हो है वो बैंक के पैसे हैं, बोले मैं बोला भाई बैंक के पैसे है बगैर सो आपकी नीयत से देना चाह रहा हूं, बोला भाई आप फतवा ले लो दे दो, मेरे 10 लोग मेरे तो एक कभी पता नहीं देता ये पैसे क्या, उसे नहीं असल में क्या है पैसे लाखों में है, बोले मतलब आप लाखों में रहो करोड़ों में रहो मेरे को ये मसले में पूछना नहीं, इसलिए कि हराम है ऐसे मुस्तहिकीन जो सो मेहनत करके ठेला बंडी करके कुछ भी कमा लेते तुमको जो सो दे सके कल के दिन, मगर तुम्हारा हराम माल लेके लोगों को हम नहीं बांटेंगे। फिर क्या करूं पड़े हुए रहें दो बैंक में,
या तो आपको कानून का जो सो टैक्स पड़ रहा है उसके ऊपर, या सो जुर्म है कानून के अंदर, या नहीं लिए तो अजाब होने वाला है तुमको, या सो गुना होने वाला है, कुछ नहीं। दिल की तसल्ली, हलाल में से खर्च करो। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून, तुम नेकी के दर्जे को उस वक्त नहीं पहुंच सकते जब तक कि अल्लाह की राह में अपनी महबूब तरीन चीज खर्च ना कर दो। हलाल माल को खर्चा करने का है, जकात हलाल माल है, माल की पकाई है, सदकात माल में इजाफा करते हैं अल्लाह की तरफ से, बरकतें होती हैं। याद हो उम्मत में आज ये जो मामला आ गया, तबाही है, बर्बादी का जो सो सबब है, किसकी भी राय होंगी, हमारे करीब तो कोई अहमियत नहीं है उसकी। दूसरी बात, ये राय में आज दूसरी चीज और एक उम्मत में कॉमन ये हो गई, मालूम तो ना अलीफ ना बा, और ना अलीफ पढ़ना चाहते ना बा पढ़ना चाहते, मगर प्रॉफिट का लफ्ज ऐसा इस्तेमाल हो रहा आजकल इन्वेस्टमेंट की दुनिया में, इतने डालो इतने आ रहे हैं, उत्ते डालो इतने आ रहे हैं, इतने डालो उत्ते आ रहे हैं, उत्ते डालो इतने आ जा रहे हैं। जमाना मार्केट ऐसी चरी, लाख लगाओ 3,000, लाख लगाओ 4,000, लाख लगाओ 5,000, देने वाला दे रहा भी, लेने वाला ले रहा भी, खाने वाला खाला रहा भी, पूरी कौम इस वक्त कहां पीछे पड़ी हुई है। ईस्ट और इंडिया बोर्ड लगाओ, पैसे कमाओ, पूरा राय पे चल रहा, किसकी राय है। 4-5 महीने से पीछे पड़ा लोगे, अब जाके जामे निजामा से फतवा निकला नाजायज है बोल के। राय, राय क्या चीज है, हलाल हराम की तमीज नहीं। लाखों 9,000 रुपए आ रहे हैं, उलमा को भी जो सो राय देने बढ़ जाती कौन, 1,00,000 लगा दिया तो आप महीने को 8,900 रुपए, तो 9,000 रुपए लगभग आ रहे हैं, लाख को 9 रुपए की मार्केट, कहे का हलाल, कहे का आराम, कहे के उलमा, चलते रहो, राय राय राय, अब राय दे रहे हैं। अहले हदीस बच्चे, मैं आपको ताज्जुब की बात है, अहले हदीस बच्चे पैसे लगा के आके दे तो बहस कर रहे हैं, अपनी राय को साबित करना चाह रहे हैं। कंपनी के करीब जो आदमी पैसा लगा रहा है ईस्ट और इंडिया में, उन्हें कस्टमर है, गिराक है उसका, आइटम चिपका रहा उन्हें बस, उन्हें बोल रहा आप 1,00,000 रुपए लगाओ, 1,00,000 रुपए का आपका सामान ले लो, जोड़ों के दर्द का, बाला काला कन्नियों का, फलां का, ये वे उसके प्रोडक्ट्स पूरे हलबल जो भी है बहुत आला होंगे, 100% रिजल्ट होगा उसका, दे दे रहा उन्हें। आवाम को उस चीज की जरूरत ही नहीं है, हर किसी को जरूरत है क्या, जिसको जरूरत भी नहीं खाली 9,000 की लालच में ले ले रहे, उन्हें बोला प्रोडक्ट आप ले लो, नहीं लेते तो आपकी इख्तियार की बात है, सड़े वाले ने दो, मगर प्रोडक्ट हम आपको भेज दिए। ये साहब क्या समझ रहे हैं, पैसे लगाए सो वाले, मैं इन्वेस्टर हूं, इन्वेस्टर की धुम मालूम, जब लफ्ज इस्लाम में आ जाता इन्वेस्टर तो उसके बीच शराइत भी आ जाना पड़ता इन्वेस्टर के। इन्वेस्टर मतलब पार्टनर नहीं, इन्वेस्टर मतलब पैसा लगाने वाला, इन्वेस्टर मतलब ये पैसा कैपिटल अमाउंट वापस उसको मिलना, इन्वेस्टर मतलब जो मुनाफा और नुकसान होगा उसमें से एक परसेंटेज प्रॉफिट में सेट होता, इन्वेस्टर मतलब आप जो सो लाख लगा दिए तो 9% मार के 9,000 रुपए दे दिए तो सूद होता है। कस्टमर इन्वेस्टर बोले मला ठीक है आप इन्वेस्टर है तो आप दोबारा आपके कैपिटल अमाउंट को क्लेम कर सकते क्या, नहीं नहीं नहीं, सौदा दे देना हमको तो सौदा खरीद, ऐसा बोलो ना मुंह खोल के, तुम कस्टमर है, नहीं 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 मैं मेंबर हूं कहते, फिर मेंबर है तो मेंबर के कंडीशन लाओ, मेंबरशिप के कंडीशन लाओ, इन्वेस्टर के कंडीशन अलग, कस्टमर के कंडीशन अलग, मेंबरशिप के कस्टमर अलग, नहीं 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 वैसा नहीं, असल क्या है बोर्ड लगा के किराया दे रहे हो, तो फिर आप टेनेंट का एग्रीमेंट बताओ, जब आप बोर्ड लगा किराया ले रहे, मैं आपके पास मलगी देता हूं, मलगी दे दिया मैं किराए पे, शटर बंद ही रख रहा हूं, एक दिन आ रहे आप खोलना नहीं, शटर किराया देना बोल रहा हूं, फिर खोलना नहीं, शटर किराया दे रहा हूं, बोर्ड लगा दिए, बोर्ड हवा से फट गया, बस बोर्ड पे खाली औरत के बाला दिख रही, यूं 5 रुपए 8 रुपए के कुछ सामाना दिख रहे, फिर आप किराया भी ले रहे, हलाल है किराया खाना, किसको दीवाना बना रहे, राय दे रहे दीन के मुकाबले में, हराम हराम है। जितने लोग इस दौर में पैसा लगाए हुए सब कस्टमर्स हैं, कोई मेंबर नहीं होता, कोई इन्वेस्टर नहीं होता, कोई टेनेंट नहीं होता, कोई कुछ नहीं होता। ऐसे ही सेम कंपनी एमवे कई सालों से काम कर रही थी, एक हफ्ता पहले एमवे जो सो ब्लॉक कर दिए पूरे, जो सो ईडी वाले इंटरसेंट डायरेक्टेड वाले पूरा बंद सीज कर दिए कंपनी को, गया करोड़ों रुपए लोगों का फंस गया। उससे पहले और एक निकले थे, उससे पहले और एक निकले थे, अपनी कैसे है कौम को, खाली कितने लगाए तो कितने आ रहे, वाह इतने वाह, घर बेच के लगा वाह, सोना बेच के लगा वाह, पहले लगाए सो वाले को तो फुल मिलते जाता, ये आखिरी में लगाए सो वाले टेंशन में आ जाते, उसके भागने का टाइम आता जब जाते बस पकड़ने के वास्ते, आदत ही छे अपनी, ट्रेन निकलती चढ़ने जाते, बस निकलती चढ़ने जाते,
तो अजीज दोस्तों, ये राय जो आज उलमाए कराम को आप दे रहे ना, ये अपना जायजा ले लीजिए, तबाही इस वजह से हो रही है। अल्लाह ताला किसी बंदे का नुकसान चाहेगा क्या? जब तक कि उन्हें हलाल की मोहब्बत रखेगा। अब तुम हराम को सिखा रहे हैं अहले इल्म को, हराम को जो हलाल बोल के बता रहे हैं, तबाही हो रही। तो अब फिर कोसले रहते बैठे हुए, भाई ऐसा जैसा नुकसान हो गया, फला ऐसा कैसी बात हो गई, ये तबाही अब अपने हाथ से कर रहे हैं। लिहाजा राय को तरजीह मत दीजिए। राय का इनकार कर सकते हैं, यकीन आप गुनाह नहीं होता, लेकिन इजमा का इनकार नहीं कर सकते। क्या पूरी उम्मत के उलमा का इस बात पर इजमा हो गया, सूद के पैसे जो बैंक में अगर गरीबों की नहीं मदद करेंगे तो गुनहगार होंगे? क्या इजमा है? हो भी नहीं सकता, कोई राय ला ही नहीं सकते। अहले इल्म जो हकीकी अहले सुन्ना है, जल्फे सालिन हुदूस उलमाए, कभी ला ही नहीं सकते ऐसी राय। अगर लाना होता तो कभी के लिए लेके आते थे। तो राय को तरजीह मत दीजिए, वरना इमाम मालिक रहमतुल्लाह का कौल याद रखिए, قال مالك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم। डरो इस बात से, रसूल की मुखालिफत करने से कहीं अजाब ना आ जाए या कहीं फितने में मुबतला ना हो जाए। वही छोरा ना, अल्लाह की पकड़ आ दी, फितने में मुबतला नहीं। फितना क्या है? हराम को हलाल बोल रहे हैं, यही फितना है। गुमराही हिदायत करके बता दी कि यही फितना है। तो ऐसे फितनों से बचिए। 10 रुपए कमाओ, 1 करोड़ रुपए कमाओ, 10 करोड़ रुपए कमाओ, लेकिन तरीके से कमाइए, उसी में बरकत है। वरिस को खैर, वरिस को रब्बी का खैर, वबखा अल्लाह का दिया जो कुछ तुम्हारे पास है उसी में खैर है, उसी में बरकत है, वही बाकी रहने वाला है। दूसरी चीज, बारवा कबीरा गुना, अल अमलु बिल बिदआ, बिदआत पर अमल करना। बिदआ क्या है? नई बात। अल्लामा शेख हुसैमी ने क्या समझा बिदआ का माना? हर वो अकीदा, हर वो अमल जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम से साबित नहीं है, वो अकीदा आपका है और वो अमल आपका है जो सहाबा और अल्लाह के नबी सल्लम ने नहीं है और आपने दीन का हिस्सा समझ लिया, ये बिदा है। बिदा की 2 किस्में। पहली किस्म ऐसी है बिदा की जो मुसलमान को इस्लाम से खारिज कर देती, दीन में नई बात। जैसे कबर का अजाब के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि हर नमाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र, ए अल्लाह मुझे अज़ाब क़ब्र से बचा। कोई उठ के अगर मुसलमान के ग्रुप में से वो रहा, कबर का अजाब होता ही नहीं, दीन में नई बात लेके आ, काफिर है, कुफर है। बिदआ की पहली कैटेगरी कुफर के दर्जे को ले जाने वाली है। कोई बोल रहा कि भाई नमाज सिर्फ 3 टाइम की छे, कोई बोल रहा नमाज ये एक्शन वाली है, इसने दिल की नमाज है, कुफर है। कुरान मजीद में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, ले गए हम अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा, जिसे इसरा कहा जाता है, लैलम रात के एक लम्हे में। कोई बोल रहा क्या हंसी की बात है भाई, कैसा यहां से हम मिनटों में चले आते? बोल के बोलिए, अल्लाह की आयत का इनकार, दीन में नई बात, कुफर है। कोई बोल रहा जो है सो नजरे बद, हंस देते आपके ऊपर। कई मुसलमानों में लोग ऐसे, खासतौर पर डॉक्टर ग्रुप के लोग, मुस्लिम है, डॉक्टर है, स्टेटोस्कोप गले में रहता, मगर नजरेबंद है डॉक्टर साहब, सब रिपोर्ट सही आ रही मगर सही नहीं दिख रहा, चिट्ठी लेके बोलते हैं आप जाइए कहीं दूसरी जगह, या नहीं होते ला जाए। अल्लाह की तखलीक है, आपका इल्म आपको अल्लाह की तखलीक और अल्लाह के इल्म से इनकार करने वाला बना दिया, तो आप कौन से दर्जे पे है समझ नहीं आ रहा? वो इल्म जो अल्लाह की तखलीक के वजूद का इनकार कर दिया, आप अल्लाह के इल्म का इनकार कर दिए। नजरेबद वरक है, आगे के क्लासेस में आएगा नजरेबद पर, जादू पर, दीकर कई चीजों पर इंशाल्लाह स्कॉलर्स की ओपिनियन आपके सामने पेश करेंगे आने वाले क्लासेस में। लेकिन दीन में आप नई बात लाएंगे इनकार करने पे तो कुफर है। दूसरी बिदा ऐसी है जिससे इंसान कुफर पे नहीं होता लेकिन गुनेगार हो जाता, और वो गुनाह छोड़ देना, इसलिए कि कुल्लु बिदअतिन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार, हर नई बात जो अमल के मामले में कुफर के दर्जे की नहीं होंगी लेकिन नई होंगी, जहन्नम में ले जाने वाली है। ऐसे नमाज पढ़े आप, सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, ये जने उठ के जा रहे थे, अरे अरे बैठो दुआ नहीं करे आप, इस्तेमाई दुआ हो रही, या इंडिविजुअल भी घुबरा उसको बोले सलाम फिर के चले आते हैं, दुआ नहीं करते आप, दुआ हिस्सा ही नहीं है नमाज का। जो भी दुआ करना है सजदे में करो, जो भी दुआ करना है सलाम फिरने से, इतनी दुआएं सिखाए ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिदा की इतनी बड़ी अहमियत है, सलाम फिरते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहु अकबर अस्तगफिरुल्लाह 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 कहते और अज़कार पढ़ते, अज़कार को कुचलना, दिल को तस्कीन मिल रही लेकिन दुआ ने पढ़े तो बेचैनी हो जा रही। बिदा पे बेचैनी, सुन्नत के इनकार पे दोस्तों तसल्ली, बेचैनी तो इस बात पर होना था मैं नमाज पढ़ लिया मगर अज़कार ने पढ़ा, बैठ के पढ़ लेके जाता हूं, यह बेचैनी होना था क्योंकि सुन्नत ही है।
तो पहला दर्जा बिदा का यह है दीन में नई बात या इनकार कर देना कुफर है। दूसरी बिदा ऐसी है जो कुफर नहीं होता लेकिन गुनाह है जो जहन्नम में ले जाने वाला और इंसान को इससे तौबा कर लेना है, वरना दीन में नई बात लाना बड़ा कबीरा गुनाह है। हत्ता के हौदे कौसर का पानी नहीं पिलाया जाएगा इन लोगों को, जहन्नम में जाना पड़ेगा उस बिदा के गुनाह करने की वजह से, उसकी मुद्दत अजाब की पूरी होने के बाद जहन्नम से निकाला जाएगा। यह अल्लाह की रहमत होगी तो राज डाल दिया जाएगा। और बिदा करना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कमतर समझना है, बिदा करना सहाबा इकराम को झूठा समझना है, ये कहकर कि इन्हों बताए नहीं है। वो इल्म सहाबा का नहीं आ गया मगर अपने लोगों का ना गया। सहाबा को झूठा कहना है, सहाबा को दीन छुपाने वाले समझना है कि दीन में ये बात हम कर रहे हैं, हमारे बड़ों का नहीं, सहाबा का इल्म नहीं था, बहुत ताजुब और अफसोस की बात है। दूसरी बात, कहीं आप लोगों को देखे होंगे, अरे भाई ये नहीं करना बिदा है, दलील पूछते। अकल में बात बिठा लेना चाहिए मुझको और आपको, बिदा की कोई दलील नहीं होती है। दीन में नए काम को बिदा बोलते हैं, दीन में नया काम आएगा इसने तो बिदा की दलील नहीं होती। जनादा जा रहा, लोगों को बोलेंगे आप जो सब इतना जोर से मत पढ़ो बिदा होती, दलील दलील आप देना अमल कर रहे तो, दलील हक की रहती बिदा की नहीं रहती। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनादों के साथ जाते हो इतना चीख के अल्लाह का जिक्र नहीं पढ़ते थे, ना कोई ऐसा जिक्र साबित है। फर्ज नमाज के बाद दुआ की दलील, दुआ नहीं करने की दलील पूछ रहे, आप कर रहे हैं तो आप दलील देना। अज़कार पढ़ने की दलील हम आपको दे सकते, कल्बिया जोर से नहीं पढ़ने की दलील हम आपको दे सकते, सर पे हाथ रख ले रहे हैं और कुछ तो भी पढ़ ले रहे हैं इसकी दलील पूछ रहे हैं बिदा की, आप देना ही अमल की दलील। हमारे पास तो हदीस में यह दलील नहीं है कि अमल करने की, इसके बरक्स ये अमल करने की दलील है। हक की दलील होती बिदा की दलील नहीं होती, जो दलील के खिलाफ काम किया जाता उसे ही बिदा कहा जाता। अपने लोग परेशान हो जाते, भाई दलील पूछ रहा उन्हें नहीं करने की बोल के, नहीं मिल रही तो परेशान, उन्हें उसका चांस ले रहा, देख रहे हैं दलील नहीं दे सक रहे आज तक। अरे दलील तुम देना भाई मेरे, जरा अकलमंदी से काम करना, उन्हें दलील पूछ रहा था, अब दलील ढूंढने निकल के नहीं मिलती। हक की दलील होती बिदा की दलील नहीं होती, बिदा से रोका गया है। दूसरा फिर बिदा नहीं करना, भाई हर चीज बिदा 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 बोले तो एक या दो दिन के बाद आपको बताएंगे इबादत के दो कंडीशंस में कैसा बिदा नहीं होती, इबादा महदा इबादा गैर महदा। इस्लाम क्या है, बिदात का नाम नहीं है, नई चीज का नाम ही है। अल्लामा इमाम बरहवारी अपनी किताब शरू सुन्ना में लिखते हैं, इल्मु जान लो अन्नल इस्लाम, इस्लाम यह है हुवा सुन्ना, बोलिए अन्नल इस्लाम हुवा सुन्ना। इस्लाम अल्लाह के नबी सल्लम की सुन्नत का नाम है, सुन्नत में नई बात नहीं होती कुछ भी। फिर इमाम बरवाल लिखते हैं अगर सुन्नत का तारुफ तुम जानना चाहते हो, वह सुन्नत हुवल इस्लाम, और जो अल्लाह के नबी सल्लम की सुन्नत है वो इस्लाम की तालीमात पे मबनी है, कोई नई चीज पे मबनी नहीं होती। तो इस्लाम कुरान और सुन्नत का नाम है, कुरान को समझने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंडरस्टैंडिंग का नाम है, इसलिए कि कुरान की आयत और इस्लाम की तालीमात का जो मफहूम होना चाहिए, उस पर जो अकीदा होना चाहिए, उस पर जो यकीन और ईमान होना चाहिए, जो अमल होना चाहिए, वो मुझको और आपको सहाबा को नहीं मिला, वो अल्लाह की तरफ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चाई और ईमानदारी के साथ सहाबा तक पहुंचा दिए, और सहाबा को जब जिम्मेदारी दी गई तो सच्चाई और ईमानदारी के साथ उम्मत तक पहुंचा दिए, और ये दीन अल्लाह का महफूज है। बिदाती के लिए जो वईद आई है, बिदा कबीरा गुना है, इस एतबार से कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत के लिए जो नेमत होगी आपके हाथों से हौदे कौसर का पानी पिलाया जाएगा, ऐसे लोगों को दूर हटा दिया जाएगा। मामूली बात नहीं है, इतनी बड़ी जिल्लत है, अल्लाह उस जिल्लत से हम सबको जो सो बचा ले। अन अनस قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم फरमाया जिसने मदीना में कोई बिदत में, आमतौर पर बिदत कांजोश में आती मालूम, दीनी जज्बात बढ़ जाते हैं वहां बिदाता बहुत जोश में आ जाते, यह हदीस में वो बात मिलती, जिसने मदीना में कोई बिदत जारी की उस पर अल्लाह ताला की लानत है, उस पर फरिश्तों की लानत है, उस पर तमाम ईमान वाले लोगों की लानत है, अल्लाह ताला कयामत के दिन उसकी फर्द या नफिल इबादतें कबूल नहीं करेगा, ना फर्द कबूल होने वाली है ना नफिल कबूल होने वाली है। इस हदीस को इमाम मुस्लिम लेकर आए, सही है, इजमा है कि इमाम मुस्लिम और बुखारी जो हदीसों को लेकर आए वो मुकम्मल सही है, इसमें कोई जो सो कमजोरी नहीं होती। जहां दीनी जज्बा जोश में आता वहां जो सो इल्म न होने की वजह से बिदा में चले जाते, मदीना गए जहां थे जोश, तो जुब्बा टोपी अतर सुरमा लगा ले कर ले के बस गुम्मद खदरा का नहीं ठहर गए,
वही बिदत था, जहां जोश होता जज्बात दीनी बढ़ जाते, इलाकों में जाने से, एरिया में जाने से, जगहों पे जाने से जोश। और गोल फिराने वाले उनको तो ऐसी दुकान चलती। सऊदी अरब में लोग उम्रे हज को गए तो शारे रहते वहां, बड़े बड़े चौरस्ते, हर चौरस्ते की एक निशानी रहती, कहीं सुड़ई लगा देते, कहीं घड़ा लगा देते। एक चौरस्ते पे वहां की गवर्नमेंट बड़ी साइकिल लगा दी है, बड़े पहिए उसके। जियारत कराने वाले ले आते ड्राइवर, बेचारे आए सो जो सो जज्बात में रहते, साइकिल कन जाते आते बता रहे, कहते ये आदम अलैहि सलाम की साइकिल है। नमाज पढ़ना शुरू, गारे हीरा ऊपर है, सी लेवल से 2500 फीट ऊपर है वो। मैं चढ़ा था एक बार, चढ़ते चढ़ते अफगानी चढ़े तो वहां उन्हें चाय की दुकान लगा के ऊपर नोक पे, अकीदा जज्बात। मैं सी लेवल से 2500 फीट ऊपर चढ़ गया, वहां जाके गारे हीरा में घुस के नमाज पढ़ रहे हैं। जहां जज्बात आ जाते हैं वहां होश नहीं खो सकते अपन, जज्बात आएंगे आपको, लेकिन यहां क्या साबित है क्या नहीं है देख लेना। मदीना गए, किस तरह सलाम पढ़ना है किस तरह नहीं पढ़ना है देख लेना। दूर से ठहर गया, नबी सलाम अलैका, मैं तो चोरा अस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे बेहतर सलाम अगर मदीने की जरूरत हुई तो क्या है, अल्लामा शेख उसेमीन बोले तशहुद पढ़ी, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, उसके बाद क्या है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ये सलाम पढ़ लेना। अस्सलामु अलैका या अबी बकर, अस्सलामु अलैका या उमर, इस अकीदत के साथ कि इनके इंतकाल हो चुका है, ये अकीदत। वहां जज्बात में जाके खबरों में ऐसी रूहानी कैफियत हो गई मेरी, ऐसा दिख रहा बस जिंदा है खबरों में, आपकी कैफियत शैतान कुछ भी कर दिया तो वैसा हो जाता क्या, जज्बात में नहीं आ जाना। रमजान का माहौल आ गया, जज्बात जोश, एक रात में कुरान पढ़ लेंगे पूरी शबे शबीना, मार मार जज्बात। दीनी माहौल आते जगह बदलते महीना बदलते मस्जिद में आ जाते, जोश में नहीं आ जाना। दीन एतेदाल का रास्ता है, हर चीज महफूज है, हर चीज सलामत है, जितना अमल करो उतना अमल करो। नहीं 20 रकात पढ़ता हूं लंबी पढ़ता हूं फला, 8 पढ़े ये चेतेदाल है, 8 रकात पढ़ो सुन्नत के करीब, 17 रकात तक रात में नमाज पढ़ना साबित है। वो कौन सी 8 रकात तो नफीली से जो पढ़े दो दो करते, 3 रकात वितर के बजाय 5 पढ़ सकते, 5 के बजाय 7 पढ़ सकते, 7 के बजाय 9 भी पढ़ सकते, 8 9 कितने हो गए 17 नमाजें पढ़ना सुन्नत है। जज्बात में आप जो 120 पढ़ रही, सुन्नत में 17 तो पढ़ सकते थे ना, मगर नहीं, जज्बात जज्बात बिदत की तरफ लेकर जाते। दीन इल्म फहम मनज उलमा आपको जो हकीकी दीन की तरफ लेकर आते, लिहाजा जज्बात से काम नहीं करना। दूसरा बिदआ की जो दूसरी किस्म आज उम्मत मुस्लिमा के अंदर फैलाई जा रही है, वो कुफ्र का दरवाजा खोला जा रहा है। खास तौर पर अपने बच्चों की शादी करते वक्त, बच्चियों की शादी करते वक्त जो घरानों में आप बच्चों को देख रहे हैं, समदावा जहां बना रहे हैं, वहां अकीदे मालूम कर लेना। ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आपका क्या ख्याल है पूछ लेना। इल्म नहीं है तो जो सो बोल देते लोग क्या है की बोल के, या नहीं तो आपको फिर समझाने वाला निकलता एक आध उसमें, वराफियों का मतलब मर गए, रिश्ते दूर कर लेना, क्योंकि बाद में जाके बच्चियों को ऐसे घरों में दे देंगे, लड़कों को वैसे वहां के लड़कियों से ले लेके आ जाएंगे निकाह करने के वास्ते। मुनकरीन हदीस, हदीस का इनकार करने वाले काफिर है। सही हदीस का इनकार शेख आर के नूर मोहम्मद ने कहा अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे, सही हदीस का इनकार रिसालत का इनकार है, रिसालत का इनकार कुफ्र है। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल का इनकार करना यह कहना है कि वो रसूल की बात की अजमत ही नहीं है हमारे करीब। लिहाजा ये लोगों का जो मनज है मुनकरीन हदीस का, वो अकल से दीन को समझने का मनज है, दीन को अकल की गुंजाइश नहीं है। अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने मिसाल दी कि अगर आप मोजे सॉक्स पहन के हैं, वदू कर लिए और सॉक्स पहन लिए, अपने एरिया में 24 घंटे तक अगर आप वदू टूट गया, वॉशरूम गए, वदू करना चाहते दोबारा आप, तो दोबारा सॉक्स उतारने के पैर धोने की जरूरत नहीं, आप धोना चाह रहे आपके इख्तियार की बात है कर सकते। लेकिन 24 घंटे के अंदर एक वदू करने के बाद सॉक्स पहन लिए, वदू टूट गया, दोबारा वदू करना चाह रहे हैं, तो सर का मसा करने के बाद आप पैर के ऊपर केसे में पानी लेके सा मसा कर लेना। अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा दीन में अक्ल की गुंजाइश नहीं है, दीन में अक्ल से समझने का नहीं है, आपको ईमान लाना है, अमल करना है। किस पर ईमान लाना है? अल्लाह ताला की गवाही पर।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही पर, इनकी गवाही की वजह से ही मान लाए कि अल्लाह ताला झूठ कहते हैं, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ कहते हैं, इनकी गवाही की वजह से ईमान लेकर आते, ईमान लाए। अली बिन अबी तालिब कहा, अगर दीन में अकल की दखल अंदाजी होती, धूल गरज चले तो यहां लगती यहां लगती, दीन में अगर अकल की दखल अंदाजी होती तो शरीयत में पैर का मसा ऊपर का ना नीचे का कहा जाता, लेकिन ईमान इल्म अमल ये है, पैर का मसा ऊपर का करना वाली ऊपर का करना नहीं। अकल लड़ाएंगे अगर अपन, हो सकता है हजरत अली का नाम लेके लोग गलत हदीस बयान कर देंगे या इमाम बुखारी को समझ नहीं आया था होगा, लिहाजा अपन जो सो एक काम करेंगे ऊपर का ना नीचे का करेंगे, होता क्या? ये अकल लगाने की वजह से कई लोग दीन से दूर हो गए। अहले हदीस मस्जिदों में आएंगे लोग, इन लोगों के निशानियां आए रहते, अब बास के दाढ़ियां वैसे वसाने बोरों में, दीन की बात करते हैं ना लैपटॉप लेके किताब लेके सुन्नत दीन की बात बोलेंगे, लेकिन इन लोगों के दाढ़ियां एकदम चिटकिले रहते हैं, इन लोगों की निशानियां सिफत हैं इन लोगों की। और ये लोग ईसा अलैहिस्सलाम के जिंदा उठाए जाने के मुनकिर रहते, मर गए बोलते लोग ईसा अलैहिस्सलाम, ये लोग जादू नहीं होता बोलते, ये लोग नजरेबद नहीं होती बोलते, ये लोग मेराज का सफर नहीं हुआ बोलते, ये लोग अबू हुरैरा दिनों के बारे में कहीं ना कहीं आपको गलत बोल देते, ये लोग हजरत आयशा की हदीसों के बारे में कहीं ना कहीं आपको गलत बोल देते, ये लोग इमाम बुखारी के जोसों बारे में कभी ना कभी आपको कुछ गलत बोल देते, ये लोग इमाम मुस्लिम के बारे में कभी ना कभी आपको कुछ गलत बोल देते, इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम जमा करे सो हदीसों का जो सिस्टम उसमें कमजोरी थी बता देते, उसका अमल ही पैदल रहता मगर बड़े बड़े बातें करना रहता, क्यों? उसका सिलेबस उतना ही छे, उसको सिलेबस के हट के अकीदे पे ले जाइए पैदल हो जाता, उन्हें उतनी किताब रटाए उतने तोते के साथ रटते रहता, अब अपने क्या इल्म है भाई उनके पास, आप चलो कभी रात में बोले जिहालत को इल्म बोल रही, आप जाहिलों का बैठ रहे को, ऐसे लोगों की मजलियों से अपने आप को दूर रखिए जो अल्लाह के दीन से आपको दूर कर दे और कुफर की तरफ लेकर जाए। अल्लाह ऐसे लोगों के शर से हम तमाम को जो महफूज रखे। आमीन। दूसरा तेरवा कबीरा गुना अकीदे के बाब में, अल हल्फ बिगैरिल्लाही, अल्लाह के सिवा किसी और के नाम की कसम उठाना कबीरा गुनाहों में से है, अगर आदत है तो इस्लाम से बाहर होने वाला जो सो अमल है। अल्लाह ताला के अलावा दूसरी चीज की कसम, मसलन कुरान मजीद की कसम, बैतुल्लाह की कसम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन औलाद बीवी वगैरह की कसम खाना कबीरा गुना है। हदीस عن ابن عمر رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حلف بغير الله فقد كفر او اشرك رواه الترمذي। امام ترمذی حدیث کو لے کر آئے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھائی اس نے کفر کیا یا شرک کیا, امام ترمذی حدیث لے کر آئے۔ گاڈ پرامس, مدر پرامس, الیکشن آتے قرآن لے کے कसम कुरान की खा के बोल रहा हूं बाबरी मस्जिद में मुसलमानों का हाथ नहीं था, क्या जज्बात है मियां, पागलपना। अल्लाह के अलावा किसी की कसम नहीं कर सकते, मियां बीवी का झगड़ा हो रहा, बच्चे को ला रहे, बच्चे के सर पे कसम खा के बोलो तुम झूठ नहीं बोल रहे, तुम दूसरी शादी नहीं करे, कई को ऐसी कसम नहीं खाते, वैसे किसी की कसम नहीं, मां की कसम खा, बाप की कसम खा, बेटे की कसम, मेंबर की कसम, कुरान की कसम नहीं खा सकते आप, किसी भी दखली की कसम नहीं खा सकते। अल्लाह जिस चीज की चाहे कसम खा ले, वत्तीन वज़ैतून वल कुरान अल हकीम फी हादल बलद अल अमीन, अल्लाह जिस चीज की चाहे कसम खा ले उसकी मर्जी है, अल्लाह के लिए कोई सवाल करने वाले का हक ही नहीं है दुनिया के अंदर। लेकिन अल्लाह ने जो हुक्म दिया तो मेरे सिवा किसी की कसम नहीं खाना, तो हरगिज भी कसम नहीं खा सकते। अल्लाह के सिवा किसी की भी कसम खाना कबीरा गुनाहों में से। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा, तुम में से जो शख्स गैरुल्लाह की कसम खाए और अपनी कसम में यूं कहें लात की कसम यानी बुतों की, उसे ला इलाहा इल्लल्लाह कहना पड़ेगा। वो अगर बोल रहा गौसुल आजम की कसम या रसूल अल्लाह की कसम, उसके लिए वाजिब हो गया ला इलाहा इल्लल्लाह शहादत देना, इसलिए कि कुफर कर लिया। और जो शख्स अपने साथी से कहे आओ मैं तुझसे जुआ खेलूं, तो उसे भी अपनी सिदात के मुताबिक सदका देना पड़ेगा। मतलब दोनों गुनाहों के बारे में हदीस थी, लेकिन हमारा जो मौजू था वो ये, अल्लाह के सिवा किसी भी कसम नहीं खाई जा सकती, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी कसम नहीं खा सकते। अब दूसरा मसला इसमें यह है कसम में कि अल्लाह के नाम की कसम खा सकते आप,
और अल्लाह ताला के अस्मा और अल्लाह ताला के तमाम सिफात की भी कसम खा सकते। सिफात और नाम क्या है बुनियादी तौर पे इल्म अगर हमको हो गया तो बेहतर है, बाकी उलमा इकराम का ये सब्जेक्ट है। अव्वल चीज, अल्लाह ताला के कितने नाम हैं? बिल्कुल गलत। अल्लाह ताला के अस्मा 99 नहीं है, अल्लाह ताला के अस्मा और सिफात 99 से ज्यादा है। कुछ ऐसे हैं जिसका इल्म अभी अल्लाह के नबी सल्लम को भी नहीं दिया गया था, अलबत्ता इतना इल्म दिया गया था एक दुआ में जहां अल्लाह के नबी सल्लम दुआ मांगते थे, इंदकल गैब, तेरे इल्म में गैब में या रब्बी तेरी जितनी सिफात है उनके वास्ते से भी मैं मांग रहा हूं, मुझे अता कर दे ये चीज। तो कुरान और सुन्नत में अल्लाह ताला के अस्मा और सिफात 100 से जायद है, लेकिन 99 की हदीस क्यों मशहूर हुई? शेख माद उमरी हफीदुल्लाह कहते हैं 99 की फजीलत बयान की गई कि इतने अस्मा व सिफात में से जो 99 याद कर लिए उसके लिए फजीलत है। वो 99 याद कर लेने का मतलब कौन से भी 99 याद कर लो आप, तो इसलिए बाद उलमा कराम क्या करे वो 99 नाम लिख दिए अपनी किताबों में, तो लोग ये समझ ले कि ये 99 के अलावा कोई दूसरे हैच नहीं। वो याद करने की फजीलत के लिए 99 कम से कम लिखे थे, लेकिन उसके अलावा और भी अल्लाह ताला के अस्मा है और भी अल्लाह ताला की सिफात है जिसका इनकार नहीं कर सकते, और किसी एक सिफत का इनकार कुफर है। इकरार करना है कि 99 से ज्यादा है और 99 की फजीलत है, जो याद कर ले अकीदा बना और अमल कर ले उसके ऊपर। दूसरी बात, अल्लाह ये जो नाम है शेख सालुल फौजान अपनी किताब में लिखते हैं अकीदे के बाब में, अल्लाह ये अल्लाह का जाती नाम है, ये सिफत नहीं है। सिफत मतलब एट्रीब्यूट जो अल्लाह ताला करता है, जैसे अल्लाह ताला मुस्कुराता है ये सिफत है। अल्लाह ये अल्लाह का नाम है, जाती नाम है, ये सिफत नहीं है। फिर अल्लाह की सिफत क्या है? वो सारी सिफत है जो अल्लाह ने खुद बयान की और अल्लाह के नबी सल्लम ने बयान की। तो अल्लाह ये जाती नाम है, सिफत नहीं है। बाकी जितने नाम अल्लाह ताला के हैं, दूसरा उसूल, जितने नाम अल्लाह ताला के हैं वो सब की सब सिफत भी हैं। ऐसे अल्लाह का नाम है अर्रहमान, रहम करने वाला, सिफत क्या है? अल्लाह रहम करता भी है। अर्रहीम, जो रहम कर चुका अपने बंदों पर उसके लिए नाम इस्तेमाल किया जाता है, और अल्लाह हम में से अपना रहम कर दिया, ये सिफत भी अल्लाह ताला की है। अर्रज़्ज़ाक, ये अल्लाह का नाम है, सिफत क्या है? रिस्क अता करने वाला, हम में से हर एक को अता कर दिया। तो जितने नाम है अल्लाह ताला के, अल्लाह ताला की सिफत भी है। तीसरा उसूल, अल्लाह की हर सिफत अल्लाह का नाम नहीं होती, अल्लाह की हर सिफत अल्लाह का नाम नहीं होती। जैसे अल्लाह ताला मुस्कुराता है, ये अल्लाह का नाम नहीं है, सिफत है उसकी। जैसे अल्लाह ताला बंदों से खुश होता है, ये सिफत है उसकी, रिदा, ये नाम नहीं अल्लाह ताला का। अल्लाह ताला बंदों पर गजबनाक होता है, अजाब देता है, ये सिफत है उसकी, लेकिन नाम नहीं अल्लाह ताला का। ये तीन बुनियादी उसूल। हर सब्जेक्ट अलग अलग है, तफसीली तौर पे उलमा किराम जब भी अस्म सिफात लेते पढ़े, ये अब सुनना चाह रहे हैं आप नोट कर लीजिए, कई उलमा किराम अल्हम्दुलिल्लाह अहलुल हदीस के अहलु सुन्ना में जो आपको दर्स देंगे, खुतबा देंगे, दीगर काम करेंगे, क्योंकि कई यूट्यूब पे सोशल मीडिया पे प्रोग्राम्स मौजूद है, लेकिन एक आलिम जिसका पता मैं आपको दे दूं कि आम आवाम के लिए भी इल्म की गहराई के साथ जो एजुकेशन फैलाई जा रही, वो इसी मस्जिद के पुराने खतीब और अभी भी आते हैं शेख अबू काफा माद उमरी, आप इनको पकड़ के रहो बस, अस्मा व सिफात पे, कुरान की तफसीर पे, किताबों पे, मौजूआत पे, सब्जेक्ट्स पे बयान नहीं होता, तदरीस होती हवाले के साथ। इसका मफहूम क्या? सलफ के करीब, अहलु सुन्ना के करीब, वो सदी के उलमा के करीब, ताबईन के करीब, तबे ताबईन के करीब, सहाबा के करीब, नबी सल्लम के करीब, इनको पकड़ के रहिए। मेरे नंबर पे आप मिलके व्हाट्सएप कर दीजिए, शेख के जो दुरूस एक जगह जमा होते रहते यूट्यूब पे उसका लिंक मैं दे दूंगा। अभी मौजूदा 535 दुरूस है शेख के, दर्स बयान ने बरों में, दर्स दर्स में और बयान में बहुत फर्क है। इल्म बैठ के सीखना, और शेख के जितने दर्स आप सुनेंगे, किताब और पेन लेके बैठिए, मेरी वही किताब है जो शेख के सुनते रहता हूं, मैं लिखते रहता हूं, सुनना लिखना, जो समझ आ रहा लिखना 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 लिखना, तो चीज इल्म बैठता, दर सुनेंगे, तदरीस बैठेंगे, किताबा पढ़ेंगे, सुनेंगे और नोट करेंगे, तो खाली सुन लिए उड़ा दिए नहीं होता।
लिखने में आपको चीज कलम बंद होने में बैठती, कुरान मजीद लिखवाया गया, हदीस लिखवाई गई, याद करवाई गई तबलीग के लिए, अमल के लिए, इसी में जो सो फायदा होता। तो हदीस दोस्तों, अल्लाह ताला के अस्मा व सिफात के जो लेक्चर शेख माद उमरी के हैं, फायदा उठाइए। यूट्यूब की जो शेख की लिस्ट है वो आप मेरे से व्हाट्सएप यहां पर नंबर लीजिए, मैं इंशाल्लाह आपको जो सो लिंक जो सो शेयर कर दूंगा। दूसरा, अल्लाह ताला की जो सिफात हैं, जो सिफत हैं, उसके बारे में कुछ अहम बातें जो अकीदा सलफ सालेहीन में शेख उज़ैमिर रहमतुल्लाह ने बयान किया है। क्या है अल्लाह ताला की जो सिफत हैं? वो दो किस्म की हैं, सिफात ज़ातिया और सिफात फेलिया। ज़ातिया नहीं, जो अल्लाह की ज़ात से रिलेटेड है सिफत, फेल जो अल्लाह ताला एक्शन काम करता है वो। शेख का जो कंटेंट है वो पर्दे में पैराग्राफ समझ लीजिए। सिफात ज़ातिया से अल्लाह ताला की वो सिफात मुराद है जिनसे वो हमेशा और हमेशा के लिए मुत्तसिफ है, जैसे सिफत समा व बसर। सिफत ज़ातिया के अल्लाह ताला की जो हमेशा से अल्लाह ताला की ज़ात से मुतालिक क्या है? सुनने वाला, समय, बसीर, देखने वाला, देखने की ताकत अल्लाह की, सुनने की ताकत अल्लाह ताला की। ये सिफात ज़ातिया है अल्लाह ताला के जो हमेशा उसकी ज़ात के साथ है। लेकिन क्या अल्लाह का सुनना, क्या अल्लाह का देखना मखलूक के देखने सुनने के बराबर है? नहीं। लैस कमिथलिही शै, अल्लाह अज़्ज़ा वजल की जात और उसकी सिफात की कोई मिसाल कायनात में किसी की नहीं हो सकती। उसका सुनना फिर कैसा है? उसकी शान के लायक है। उसका देखना फिर कैसा है? उसकी शान के लायक है। वैसी शान किसी और की है? हरगिज नहीं हो सकती। कुरान की आयत है लैस कमिथलिही शै, इस उसूल पर समझिए। फिर शेख उज़ैमिर लिखते हैं, और सिफात फेलिया से मुराद वो सिफात है जैसे जो अल्लाह की मशीयत पर मौकूफ होते हैं, चाहे तो वो फेल अंजाम दे और चाहे तो अल्लाह उस फेल को अंजाम ना दे। मसलन सिफत इस्तिवा अलल अर्श, अल्लाह अज़्ज़ वजल अर्श पर मुस्तवी है, ये अल्लाह अज़्ज़ वजल की सिफत फेलिया है। किस तरीके से अल्लाह ताला बैठा है? हमारे तरह बैठा हुआ है कुर्सी पर? अल्लाह ताला की जितनी सिफात है उसका माना बयान करना यह कबीरा गुनाह है, उसका मफहूम बयान करना यह कबीरा गुनाह है, उसकी कैफियत बयान करना यह कबीरा गुनाह है। हम कैफियत को बयान नहीं करते, मफहूम को बयान नहीं करते, माने को बयान नहीं करते, फिर क्या करते? अल इस्तिवा मालूम वल कैफियत मजहूल, वो मुस्तवी अर्श पर यह मालूम है लेकिन उसकी कैफियत हमें नहीं पता, हम कैफियत बयान करने की जरूरत भी नहीं करते, कबीरा गुनाहों में से। कुछ लोग उम्मत में कोशिश की कैफियत बयान करने की, खारिज इस्लाम हो गए, हत्ता के कहा सिफत ज़ातिया में अल्लाह ताला की, अल्लाह ताला का हाथ है। मैं अगर दर्द दे रहा हूं और अल्लाह के हाथ में ऐसा उठा भी नहीं सकते हाथ अपन, इसलिए कि मिसाल मेरे हाथ की अल्लाह के हाथ को बयान करने जैसी बात हो रही, कबीरा गुनाह है। लैस कमिथलिही शै, कोई मिसाल ही नहीं है। आयतल कुर्सी पढ़ के अगर आप बोल रहे हैं, कुर्सी का जो जिक्र है वो ये है, ऐसी कुर्सी तसव्वुर में भी न लाना, लैस कमिथलिही शै, कोई चीज की उसके लिए मिसाल नहीं हो सकती। बाद औकात अल्लाह ताला की कोई सिफत जाती और फेली दोनों तरह से होती है, जैसे सिफत कलाम, कसम के ऊपर कलाम पे आना चाह रहा था मैं, यहां बात आई। अगर इस सिफत को बाएतबार असल देखा जाए तो सिफत जाती है, जैसे सुनना देखना, वैसे कलाम अल्लाह की सिफत जाती है, क्योंकि अल्लाह ताला हमेशा से सिफत कलाम से मुत्तसिफ है और हमेशा मुत्तसिफ रहेगा। लेकिन कोई कलाम करने के एतबार से सिफत फेलिया है, क्योंकि अल्लाह ताला का कोई कलाम फरमाना उसकी मशीयत पर मौकूफ है, चुनाचे वो जो चाहे जब चाहे कलाम फरमाता है। सिफत फेलिया भी है, सिफत जातिया भी है। कुरान मजीद को अल्लाह का कलाम कहा जाता है, कहा जाता नहीं कहा जाता? कुरान की कसम खाते हो, अगर आप कुरान की कसम खा रहे हैं तो अट्टा अल्लाह की तखलीक है, इसकी कसम नहीं खा सकते आप। ये कागज अल्लाह की तखलीक है, इसकी कसम नहीं खा सकते आप। ये इंक अल्लाह की तखलीक है, इसकी कसम नहीं खा सकते आप। लेकिन ऐसी कसम खा सकते अल्लाह की सिफत कलाम की कसम, वो कलाम अल्लाह कुरान की शक्ल में भी, वो कलाम कोई और शक्ल में भी है, उसकी सिफत कलाम की कसम खा सकते आप, उसकी सिफत बसीर की कसम खा सकते आप, उसकी सिफत समी की कसम खा सकते आप, उसके नाम समी की कसम खा सकते आप, लेकिन कुरान की कसम नहीं खा सकते। कुरान मखलूक है क्या फिर? नहीं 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 नहीं, कुरान का अट्टा मखलूक है, कुरान का कागज मखलूक है, कुरान की इंक मखलूक है, लेकिन कुरान जो अल्लाह का कलाम है वो मखलूक नहीं है, वो सिफत है अल्लाह ताला की।
इसलिए असमा व सिफात सब्जेक्ट पढ़ना, कुरान अल्लाह का कलाम है तो नहीं पढ़ते, उलेमा से पढ़ना। घर में पढ़ना चाह रहे नई किताब ले लो, आजीज 400 पेज की बुक ले लो, आज से सुनना शुरू कर दो शेख माद उमरी को, एक एक सब्जेक्ट का हाईलाइट बनाओ, नोट्स बनाते जाओ, आपके इल्म में जितना इजाफा होते जाएगा, अकीदा उतना मजबूत होगा, अकीदा मजबूत होगा, ईमान मजबूत होगा, ईमान मजबूत होगा, अमल सही होगा, अमल मजबूत होगा, नीयत में इखलास होगा, सुन्नत होगी, अजर अल्लाह की तरफ से अजीम मिलता चला जाएगा। तो अदीज दोस्तों, आज की नशिस्त में इतना ही जैसो आप तक बयान करना है, कल से जो आएंगे वो अहम उनवान जगह जो शुरू होगा, तकदीर का इनकार करना, क्योंकि ईमान के अरकान में छठवां क्या है, रुकन अशर भी तकदीर पर मलाना। तफसीली तौर पे इसको बयान करने का तकरीबन 20-25 मिनट लगते, लिहाजा आज 11 बजने आ गए हैं, लिहाजा इस नशे को यहीं जो सो खत्म किया जाता है। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबीही व सल्लम तस्लीमन कसीरा।